अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ होंगे। तो आज हम बना रहे हैं मज़ेदार सी स्पाइसी सी मैक्रोनी। तो लेकिन उससे पहले आप मेरी वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पतीला हमने रख लिया है। अब इसमें हम 1/2 कप ऑयल डालेंगे। अब इसमें हम प्याज डालेंगे। प्याज को हमने लंबाई में काट लिया है। हल्का सा इसका कलर चेंज होने तक हम इसको पकाएंगे, प्याज को थोड़ा सा। तो देखिए प्याज हमारा हो चुका है तकरीबन। तो अब इसमें हम डालेंगे आलू। आलू को मैंने क्यूब की शक्ल में काट लिया है। 2 अदद बड़े साइज के आलू लिए मैंने। अच्छे से धो के छील लेने हैं और छीलने के बाद इनको क्यूब की शक्ल में काट के डाल लेना है, या अगर आपको शेप कोई और पसंद है तो वैसे भी डाल सकते हैं। साथ में हम इसमें डालेंगे बोनलेस चिकन। ये भी हमने क्यूब की शक्ल में काट लिए हैं। तो अब इसमें हम जो है स्पाइसेस भी ऐड कर लेते हैं। लाल मिर्च पाउडर 1 चम्मच, नमक 1 चम्मच, काली मिर्च 1/2 चम्मच, मसाले हम यही यूज़ करेंगे, ज़्यादा मसाले नहीं यूज़ कर रहे। दूसरी तरफ हमने मैक्रोनी को भी रखा हुआ है बॉईल होने के लिए। वही प्रोसेस है मैक्रोनी को बॉईल करने का। ये पानी आप रखें, जब पानी को बॉईल आ जाए तो उसमें नमक और 1 चम्मच घी डाल दें और साथ में ही मैक्रोनी डाल दें। जब मैक्रोनी को बॉईल आ जाए तो उसको उतार के ठंडे पानी से गुजार लें। अब हम आलू और चिकन को अच्छे से भून लेंगे। तो देखिए हमारे चिकन और आलू जो है वो अभी तक भून रहे हैं। अभी ये अच्छे से नहीं गले, अभी इसे और भूनेंगे। मैं इतनी मेहनत करती हूँ, आप लोगों से रिक्वेस्ट है प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक किया करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें ताकि और लोग भी देखें और मेरा चैनल जो है वो प्रमोट हो सके। आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। तो हमारे जो तकरीबन जो है वो चिकन और आलू जो है वो दोनों गल चुके हैं, अच्छे से भून चुके हैं। तो अब इसमें हम शामिल करें शिमला मिर्च। शिमला मिर्च हमने डाल दी है। शिमला मिर्च को हम ज़्यादा देर नहीं इसमें छोड़ेंगे क्योंकि फिर इसका कलर ख़राब हो जाता है। अब इसमें शामिल करेंगे हम मैक्रोनी बॉईल की हुई। बर्तन जो है वो मैं साथ साथ ही वॉश कर लेती हूँ क्योंकि बाद में ज़्यादा जमा ना हो। अच्छे से मिक्स कर लें। अच्छा, आपको एक और बात बताऊँ, मैंने नया चूल्हा लिया है। पुराने वाला जो है वो हमने सेल कर दिया है, तो ये नया है। अब इसमें हम डालेंगे सॉसेस, सोया सॉस, साथ में ही हम शामिल करेंगे चिली सॉस, सिरका या विनेगर भी आप कह सकते हैं,
अच्छे से मिक्स कर लें। इस पॉइंट पे हम अचार लेंगे। ऑप्शनल है कि अपनी मर्जी आपकी डालना चाहें या ना चाहें। हमारे घर में सबको अचार पसंद है मैक्रोनी में, इसलिए हम थोड़ा सा ऐड करेंगे। वैसे इससे जायका बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है। अब तकरीबन 10 मिनट के लिए छोड़ेंगे ताकि जो इसके अंदर थोड़ी सी नमी है वो खुश्क हो जाए। तो 10 मिनट गुजर चुके हैं और हमारी जो मैक्रोनी है वो डन हो चुकी है। चूल्हा बंद करते हैं और इसको बाउल में सर्व कर लेते हैं। तो देखिए हमने सर्व कर लिया बाउल में। बहुत ज़्यादा मज़े की बनी है। आप लोग घर में ज़रूर ट्राई करिएगा। बच्चों की भी फेवरेट है क्योंकि बच्चों को लंच में आप इजली इसको दे सकते हैं। इसके साथ ही इजाज़त चाहूँगी। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।